असलकम वरहल वर्का मौलाना इब्राहिम नेवला साहब की आवाज़ में बहुत अच्छी कारगुजारी ख्वाहिशात के रास्ते में चेंज नहीं होता तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस को सुने। सलाम जी हां। जितने खिशों के रास्ते हैं चाहे कितने भी उनको अशबाब मिले लेकिन वो तंगियों में रहते हैं उनका पूरा नहीं होता उनका पूरा नहीं होता हाँ क्यों ख्वाहिश का अंदर एक समंदर है उसकी कोई हद नहीं है ख्वाहिशात कैसी ऐसी मिसाल है जैसे आग आग में जितनी लकड़ी डालो आग ये ना कही के बस काफी है क्या और लाओ और लाओ तो जो रास्ता ख्वाहिशात का है उसमें चैन नहीं होता उसमें चैन नहीं होता और चाहिए और चाहिए ये काफी नहीं ये काफी नहीं है इसलिए अल्लाह ताला ने ये तकाजा रखा है बंदों के सामने कि ए औलाद आदम ए एलाद आदम तू मेरे काम के लिए फारिग हो जा मेरे काम के लिए फारिग हो जा उलझा हुआ मत रहे अब मेरे काम के लिए फारिग हो अगर तू मेरे काम के लिए फारिग हुआ तो मैं तेरे दिल को घनी करूंगा आदमी का दिल घनी भी होता है फकीर भी होता है आदमी फकीर घनी नहीं होता उसका दिल घनी और उसका दिल फकीर होता है असल फकीर दिल है असल घनी दिल है दिल में कोई हाजत मुझे कोई जरूरत नहीं है चुके हैं कोई ज़रूरत नहीं है असलकमल वर्क तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि स्वाद के अमीर के लिए खसूसी दुआ करें बख् मुनीर साहब के लिए जो दो दिन पहले वफात पा चुके हैं और उसके लवाकीन के लिए भी अल्लाह मदद करे और सब्र तहमलता फ़रमाए और हमें इसी तरह दीन के काम को आगे बढ़ाना चाहिए और तबली के काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए क्योंकि इसी में हमारी कामयाबी है और इसी में हमारी निजात है और निजात का रास्ता है जजाकल्ला और चाहिए और जब फ़कीर की क्या तमन्ना और चाहिए और, चाहिए, और चाहिए। दिल्ली में निजामुद्दीन में दरगाह की वजह से बहुत फ़कीराम खाना खिला, खाना खिला दो खाना खिला दो तो आने वाले मेहमान उनको खाना खिला देते तो खाना तो एक ही दवा तो वो तो खाना खिला के पेशा देकर चला गया अब दूसरे मेहमान आए दरगाह पर भी जाते हैं निजामुद्दीन आते हैं, उनको वही सवाल खिला दो हदीसों में है कि जो अपने ऊपर सवाल का दरवाजा खोलेगा अल्लाह उस पर मोहताजी का दरवाजा खोलेगा तो उनकी मोहताजी खत्म नहीं होती इस तरह कमाने वालों की कमाने भी कमाने वालों भी इनका भी ये भी फकीर है कि अभी और, चाहिए, और चाहिए, इस लाइन से उस लाइन से इस लाइन से इनका भी कम पूरा नहीं होता जिस तरह उसका कम पूरा नहीं होता यहाँ तक मर जाते हैं और सब चीजें छोड़ के जाते हैं तो दोस्तों हमने मौलाना इब्राहिम देवला साहब की बहुत प्यारी कारगुजारी सुनी और इस कारगुजारी से हमें सबक हासिल करना चाहिए और अपने ख्वाहिशात को लिमिटेड करना चाहिए और हमको दीन का काम अच्छी तरह से निभाना चाहिए क्योंकि इसी में हमारी भलाई है जिस तरह हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन के लिए मेहनत की साहिब कराम रज़ी अल्लाजमाइन ने दीन की मेहनत के लिए काम की ये तो उनकी बदौलत हम तक पहुँची है तो हमें दीन के काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए और लोगों को दीन की दावत देनी चाहिए क्योंकि इसी में हमारी भलाई है आखिरत की और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए असल